अभ्यास। वर्ड पावर, शब्द शक्ति। ए, कंसल्ट अ डिक्शनरी, राइट द मीनिंग ऑफ दिस फ्रेज एंड यूज देम इन योर ऑन सेंटेंस। आपको यहाँ कुछ फ्रेज दिए हैं, ये वर्ड नहीं है, दो वर्डों से क्या बनता है, फ्रेज बनता है। टुक ऑफ, वाल्ड स्पॉट, इन फ्रंट ऑफ, इन द कोर्स ऑफ टाइम, गेट आउट। टुक ऑफ का मतलब होता है उतारना, वाल्ड स्पॉट मतलब गंजा स्थान, इन फ्रंट ऑफ है ना सामने, इन द कोर्स ऑफ टाइम है ना समय के रहते, समय के दरमियान, गेट आउट बाहर जाना। इनको क्या करना है, इनके मीनिंग से लिखना, राइट द मीनिंग्स, और फिर उनको सेंटेंस भी इनके बनाना है। तो पहला हमारे पास है टुक ऑफ। तो टुक ऑफ को हम क्या लिख सकते हैं, टू रिमूव है ना उतारना। तो इस पार्ट में हमने पढ़ा था लेसन में कि जो शेरवी कोप है उसने अपना जो चश्मा नीचे उतारा था, तो यहाँ लिखा हमने टुक ऑफ है ना टू रिमूव उतारना। ही टुक ऑफ हिज हैट, उसने अपनी जो है टोपी जो है वो उतारी। वाल्ड स्पॉट है ना प्लेस ऑफ द हेड विदाउट हेयर, ऐसा स्थान सिर में, विदाउट है ना हेयर, विदाउट मैंने के बिना, हेयर बिना बाल वाला स्थान क्या कहलाएगा, गंजा स्थान कहलाता है। ठीक है, उसके पश्चात इसमें आगे है अपने पास में, इसका जो है सेंटेंस कैसे बनाएंगे। द ओल्ड मैन वाइप्ड हिज वाल्ड स्पॉट, जो है बुजुर्ग व्यक्ति ने जो है अपना जो गंजा स्थान है वो पोंछा। इन फ्रंट ऑफ है ना बिफोर है ना पहले या सामने। ही लिव्स इन फ्रंट ऑफ टेम्पल, वह मंदिर के सामने रहता है। इन द कोर्स ऑफ टाइम, क्या है डी नंबर पे, इन द कोर्स ऑफ टाइम, तो हमने लिखा है इसका ड्यूरिंग टाइम, समय के दरमियान। इन द कोर्स ऑफ टाइम ही गेव अवे ऑल हिज बैड हैबिट्स, समय रहते ही उसने क्या कर दी, सारी जो है बुरी आदतें, बैड हैबिट्स है ना उसको छोड़ दिया, दूर कर दिया। गेट आउट है ना, गेट आउट बोलते ना, टू गो अवे है ना, दूर जाने के लिए बोलना, किसी को वहाँ से हटने के लिए बोलना, बाहर जाना। प्लीज़ गेट आउट, ठीक है, प्लीज़ गेट आउट। चूज द करेक्ट मीनिंग ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स फ्रॉम द गिवन अल्टरनेटिव्स, है ना, आपको जो अल्टरनेटिव दिए हैं, जो दिए हैं, चूज द करेक्ट मीनिंग, चयन कीजिए सही अर्थ का, फॉलोइंग वर्ड्स दिए गए शब्दों के, यहाँ पर आपको विकल्प दिए हैं। तो यह लिखा है क्रॉल, क्या लिया, क्रॉल का मतलब था रेंगना, लेकिन यहाँ हम कहेंगे धीरे धीरे चलना, क्या कहेंगे हम, धीमे धीमे चलना। तो इसका मतलब क्या है, क्रॉल माने रेंगना, या कहेंगे हम धीमे धीमे चलना। तो रन दौड़ना, टू मूव स्लोली है ना, और जंप कूदना, तो क्या उत्तर आएगा अपना, टू मूव स्लोली। ठीक है, पेवमेंट, इस पेवमेंट का मतलब होता है फर्श है ना, जहाँ रोड, जहाँ अपन चलते हैं, जो पक्का स्थान होता है जहाँ बालू बजरी डाल के रोड की साइड में, तो फुटपाथ, पेवेलियन और जेब्रा क्रॉसिंग। तो इसका आंसर क्या आएगा, फुटपाथ। स्नीज है ना छींक, तो यह लिखा है ब्रीथ, सांस लेना, ब्लीच जमहाई लेना, उबासी लेना। सडन एंड नॉइजी रिलीज ऑफ एयर थ्रू नोज, जो है नोज माने नाक के द्वारा हवा छोड़ना है ना, अचानक है ना, और अचानक और तेज आवाज में नाक के माध्यम से हवा छोड़ना क्या कहलाता है, छींक कहलाती है। तो हम क्या कहेंगे, इसका ये मीनिंग। मेलिस, मेलिस का मतलब होता है ईर्ष्या या द्वेष, जलन की भावना है ना। तो विश टू हार्म अदर्स, अदर्स माने दूसरों को है ना, इच्छा, विश माने इच्छा, हार माने नुकसान पहुंचाने की है ना, घृणा करने की इच्छा। विश टू हेल्प अदर्स, दूसरों को मदद करने की इच्छा। विश टू प्ले टुगेदर, दूसरों के साथ खेलने की इच्छा। तो यह मेलिस का मतलब होता है ईर्ष्या या द्वेष, जलन भावना। तो क्या आंसर आएगा, विश टू हार्म अदर्स। स्पेटर, इस स्पेटर का मतलब होता है कि जमीन पर कोई लिक्विड पदार्थ हम गिराते हैं ना, छिड़काव करते हैं ना, ऐसा। तो यहाँ क्या लिखा है, स्केटर, शेटर और कलेक्ट। तो कलेक्ट का मतलब क्या होता है, इकट्ठा करना, शेटर टुकड़े टुकड़े करना, और इसका मतलब स्केटर का मतलब छींटे पड़ना। तो यहाँ क्या आंसर आएगा आपका, स्केटर। तो यहाँ क्राउड माने रेंगना, धीमे धीमे चलना, पेमेंट माने फुटपाथ जो है, स्नीज यानी छींकना, मेलिस ईर्ष्या या जलन, स्पेटर है ना छिड़काव करना या ठीक। सम ऑफ द वर्ब गिवन बिलो हैव बीन टेकन फ्रॉम द लेसन। कंसल्ट अ डिक्शनरी एंड फाइंड आउट द नाउन फॉर्म ऑफ दिस वर्ब्स। फर्स्ट वन इज डन फॉर यू। सम ऑफ द वर्ब्स गिवन बिलो, नीचे कुछ क्रियाएं दी गई है। हैव बीन टेकन फ्रॉम द लेसन, जो आपके पाठ से ली गई है। कंसल्ट डिक्शनरी, शब्दकोश का जो है सहयोग लेकर फाइंड आउट नाउन फॉर्म
ऑफ दिस वर्ब, इनका जो है नाउन संज्ञा रूप आपको नाउन ढूंढना है। फर्स्ट वन एक पहला आपके लिए दिया है, यहाँ लिखा प्रोहिबिट है ना, रोकना मना करना, तो प्रोहिबिशन क्या बना, निषेध है ना। डिफाइन क्या है, डिफाइन, तो डिफाइन का मतलब होता है परिभाषित करना, तो डिफाइन को हम क्या लिख सकते हैं, डेफिनेशन, परिभाषा, क्या बनेगा ये, परिभाषा, ठीक है। यहाँ लिखा है अवॉइड है ना, अवॉइड का मतलब था त्याग करना, तो अवॉइडेंस है ना, त्याग, ठीक है। यह लिखा आइडल है ना, आलसी, तो इसका बनेगा आलस्य, आइडलनेस, ठीक है। यहाँ कंसिडर लिखा है समझना विचार करना, यहाँ कॉन्सिडरेशन विचार विमर्श करना, क्या वर्ड बना ये, विचार विमर्श करना। तो कई बार ये पैराग्राफ में भी आपसे पूछी जाती है कि डिफाइन की जो है उसका जो है नाउन रूप लिखिए, नाउन फॉर्म में लिखिए, तो डिफाइन का डेफिनेशन, अवॉइड का अवॉइडेंस और आइडल का आइडलनेस, ठीक है, कंसिडर का कॉन्सिडरेशन, ठीक है। हु वाज शर्वियकोप, यहाँ क्वेश्चन आंसर है अपने पास में, हु वाज शर्वियकोप, शर्वियकोप कौन था है ना, वाज माने था, हु माने कौन, शर्वियकोप वाज अ माइनर ऑफिशियल, एक माइनर ना छोटा अधिकारी था, वाज माने था, ठीक है। सेकेंड है व्हाट वाज शर्वियकोप डूइंग इन द ओपेरा हाउस है ना, तो ओपेरा हाउस है ना, नाटक घर में, नाट्यशाला में शर्वियकोप क्या कर रहा था, तो वह एक नाटक देख रहा था। ही वॉज वॉचिंग ओपेरा, वह देख रहा था ओपेरा में नाटक, इन ओपेरा हाउस, नाट्यशाला में एक नाटक देख रहा था। व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस, हैपेंड माने होना, क्या हुआ है ना, इस नाट्यशाला में क्या हुआ, तो हम क्या यहाँ क्या घटना हुई, क्या घटित हुआ, तो शर्वियकोप स्नीज्ड, सवार जो शर्वियकोप था उसको क्या आई, छींक आई, शर्वियकोप स्नीज्ड। व्हाई डिड शर्वियकोप अशेम्ड, ठीक है, जो है अशेम्ड का मतलब होता है शर्मिंदगी महसूस करना, क्या कह सकते हैं हम, अशेम्ड माने शर्वियकोप जो है शर्मिंदा क्यों हो गया था, तो ही फेल्ट ashamed because he sneezed on an old man's head sitting in front of him, उसे जो है ashamed का मतलब होता है यहाँ पर शर्म है ना, तो उसे शर्म क्यों आई है ना, शर्वियकोप को शर्म क्यों आई, तो he felt ashamed because he sneezed on an old man's head, उसे शर्म आई बिकॉज क्योंकि वह जो है छींका था एक बुजुर्ग व्यक्ति के सिर पर, सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम, जो उसके सामने बैठा था, उस सामने बैठे हुए व्यक्ति के सिर पर वो छींका था। 5 है यहाँ पर, हु वाज द पर्सन ऑन वूम शर्वियकोप स्नीज्ड है ना, वह आदमी कौन था, हु वाज द पर्सन, वह व्यक्ति कौन था, ऑन वूम है ना, जिस पर, ऑन वूम माने जिस पर शर्वियकोप स्नीज्ड, शर्वियकोप छींका था, तो वो कौन था, ही वाज जनरल ब्रिजलोव, वह जनरल था ब्रिजलोव ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज, वह जनरल ब्रिजलोव था कौन, जो हाईवे डिपार्टमेंट होता है ना उसका मुख्य अधिकारी था वो, ठीक है। व्हाट डिड शर्वियकोप थिंक आफ्टर स्नीजिंग, व्हाई डिड शर्वियकोप थिंक आफ्टर स्नीजिंग, थिंक माने सोचना, ठीक है, आफ्टर माने के बाद, स्नीजिंग छींकने के बाद शर्वियकोप ने क्या सोचा, ठीक है, तो हम कहेंगे कि उसने सोचा कि क्षमा मांगनी चाहिए। आफ्टर स्नीजिंग शर्वियकोप थॉट दैट ही मस्ट अपोलोगाइज, उसे क्षमा मांगनी चाहिए, जनरल ब्रिजलोव से क्षमा मांगनी चाहिए, तो हम यह क्या कहेंगे, आफ्टर स्नीजिंग शर्वियकोप थॉट दैट ही मस्ट अपोलोगाइज। व्हाट डिड शर्वियकोप्स वाइफ एडवाइस हिम, जो शर्वियकोप था उसकी पत्नी ने क्या एडवाइस दी थी उसे, यानी एडवाइस मतलब राय, क्या राय दी थी उसकी पत्नी ने, एडवाइस माने सलाह या राय। व्हाई डिड शर्वियकोप्स है ना वाइफ एडवाइस हिम, शर्वियकोप की पत्नी ने उसे क्या राय दी, क्या सलाह दी, शी एडवाइस्ड हिम टू गो एंड अपोलोगाइज, उसे सलाह दी कि जाओ और क्षमा मांगो। जब हमने लेसन पढ़ा था तो उसमें था कि उसकी पत्नी ने कहा था कि जाओ क्षमा मांगो, नहीं तो वो समझेगा कि समाज में आप कैसा व्यवहार करते हैं, आपको समाज में रहना नहीं आता है। शी एडवाइज्ड हिम टू गो
एंड अपोलोगाइज, जाओ और जाकर उनसे क्षमा मांगिए। फिर क्वेश्चन है व्हाई डिड सर्विकोप डाई, जो सर्विकोप क्यों मर गया, क्या क्वेश्चन है, सर्विकोप क्यों मर गया। तो सर्विकोप वाज टेरिबली वरीड एंड अशेम्ड अबाउट समथिंग ही हैड डन। When the general did not give any sign of forgiveness, सर्विकोप become very depressed and dead। जो है वो डाइड हो गया था। तो हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर, इसको समझेंगे। सर्विकोप वाज टेरिबली वरीड, जो वो सर्विकोप था ना वो बहुत चिंतित था, बहुत भयानक रूप से क्या था वो चिंतित था। एंड अशेम्ड, और शर्मिंदा भी था, लज्जित भी था। अबाउट समथिंग ही हैड डन, जो उसने किया था ना उस कार्य पर, अपने कार्य पर वो क्या था, बहुत चिंतित था, डरा हुआ था। When the general did not give any sign of forgiveness, जब जनरल ने कोई भी संकेत नहीं दिया माफ करने का, माफी है ना, फॉरगिवनेस मतलब माफ करने का कोई भी साइन संकेत नहीं दिया, सर्विकोप बिकम वेरी डिप्रेस्ड, वो बहुत उदास हो गया, एंड डाइड, और वह मर गया। राइट डाउन सम ट्रेट्स ऑफ सर्विकोप्स कैरेक्टर इन योर वर्ड्स, क्या क्वेश्चन है, राइट डाउन सम ट्रेट्स ऑफ सर्विकोप कैरेक्टर्स इन योर वर्ड्स। आपको ये प्रश्न पूछ रहा है कि सर्विकोप के चरित्र के कुछ गुणों का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। उसके कैरेक्टर का, उसके चरित्र का जो है कुछ गुणों का वर्णन योर वर्ड, अपने शब्दों में, आपके शब्दों में कीजिए। तो हमने यहाँ लिखा है इसको, सर्विकोप वाज वेरी सिंपल मैन बट कन्फ्यूज्ड। सर्विकोप बहुत सरल व्यक्ति था लेकिन कन्फ्यूज व्यक्ति था। क्या था वो, कन्फ्यूज था, मतलब असमंजस में था। ही वॉज अ मैन ऑफ वरी, वह क्या था, वह चिंतित व्यक्ति था। ही बिकम टू मच वरीड अबाउट स्मॉल थिंग, वह जो है छोटी छोटी बातों पर बहुत चिंतित हो उठता था। हिज वरीज पुश्ड, उसकी चिंता ने उसे धकेल दिया। हिम टू द माउथ ऑफ डेथ, मौत के मुंह में उसे, उसकी चिंता ने उसे धकेल दिया। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पर, सर्विकोप वाज वेरी सिंपल मैन बट कन्फ्यूज्ड, एक सरल व्यक्ति था लेकिन कैसा था, कन्फ्यूज व्यक्ति था। ही वॉज अ मैन ऑफ वरी, वह जो है चिंतित व्यक्ति था। ही बिकम टू मच वरीड अबाउट स्मॉल थिंग, छोटी छोटी चीज बातों पर बहुत चिंतित हो जाता था। ही वरी पुश हिम टू द माउथ ऑफ डेथ, उसकी चिंता ने उसे मौत के मुंह में धकेल दिया। चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव एंड कंप्लीट द सेंटेंस, है ना, उचित विकल्प चुनकर वाक्य को पूरा कीजिए। इवान शेरविकोव वाज, इवान शेरविकोव था। अब क्या था वो, यहाँ पर हमारे पास 4 ऑप्शन इसके दिए हैं। यहाँ लिखा है जनरल, सेक्रेटरी, लीडर या माइनर ऑफिशियल। तो क्या था वो, माइनर ऑफिशियल। सर्विकोव रिकॉग्नाइज्ड द ओल्ड मैन, सर्विकोव ने पहचान लिया उस बूढ़े व्यक्ति को। ही वाज कॉलोनेल व्लादिमीर, जनरल ब्रिजलोव, कैप्टन दिमेंत्री और जनरल ग्रेब्रियल। तो क्या था वो, जनरल ब्रिजलोव। सर्विकोव फेल्ट डीपली अशेम्ड बिकॉज, सर्विकोव जो है वो महसूस कर रहा था, बहुत शर्मिंदगी महसूस कर रहा था, क्योंकि ही वॉज सिटिंग ऑन अनदर पर्सन सीट, वह बैठ गया था दूसरे व्यक्ति की सीट पर, इससे जो शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। या ही वॉज वॉचिंग द ओपेरा विदाउट टिकट, वह बिना टिकट के नाटक देख रहा था। ही हैड स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन एक्सीडेंटली, वह दुर्घटनावश अकस्मात किसी बूढ़े व्यक्ति पर छींक दिया था। ही वॉज नॉट ड्रेस्ड प्रॉपरली, उसने जो है उचित वेशभूषा या गणवेश नहीं पहनी थी। तो यहाँ क्या कहेंगे हम, ही हैड स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन एक्सीडेंटली, सर्विकोव फेल्ट डीपली अशेम्ड। सर्विकोव एड्रेस जनरल ब्रिजलोव एस, उस जो जनरल ब्रिजलोव था, उस जनरल ब्रिजलोव को उसने क्या संबोधन किया, डियर एक्सीलेंसी, डियर मिस्टर ब्रिजलोव, डियर सर। तो क्या था, यूवर एक्सीलेंसी। सर्विकोव केप्ट ऑन गोइंग टू जनरल टू बेग हिज पार्डन अगेन एंड अगेन, सर्विकोव जो है वो बार बार जनरल ब्रिजलोव से क्षमा मांगने जा रहा था, क्योंकि ही वॉज प्लेइंग अ प्रैक्टिकल जोक, क्योंकि वो मजाक कर रहा था। ही वॉज टू मच वरीड, वो बहुत अधिक चिंतित था। हिज प्रमोशन वाज अ स्टेक, वो प्रमोशन करवाना चाहता था। या ही हैड मेड गॉन मेड, वह जो है ही हैड गॉन मेड, वह पागल हो गया था। तो भाई क्या था, तो ही वॉज टू मच वरीड, वो बहुत अधिक चिंतित था।
नाउ पुट द वर्ब्स इन देयर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस फॉर्म। आपको यहाँ जो क्रियाएं हैं इनको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस फॉर्म में लिखना है। अब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस मतलब ऐसी क्रियाएं जो टाइम पीरियड में होती हो और बीते हुए समय में होती हो, ठीक है। तो उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, तो आपको सब्जेक्ट के साथ में हैड बीन और जो मेन वर्ब है उसके साथ आपको आईएनजी लगाना है और सिंस और फॉर का प्रयोग करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास है सपना फाउंड द बुक, सपना को बुक जो है मिल गई, ठीक है। शी यहाँ ब्लैंक है, इट फॉर 5 आवर्स, लुक फॉर, यहाँ वर्ब क्या है, लुक फॉर, है ना, देखना या ढूंढना। तो सपना को बुक मिल गई, वह उसे 5 घंटे से ढूंढ रही थी। तो आपको क्या लिखना है, लुक फॉर के साथ में यहाँ पर आपको यूज करना है हैड बीन लुकिंग। क्या आएगा, हैड बीन लुकिंग। द बिजनेसमैन वेंट बैंकरप्ट, व्यापारी जो है वो बैंकरप्ट का मतलब दिवालिया हो गया था, है ना, कर्जदार हो गया था। ही मनी फॉर सेवरल ईयर्स लूज, जो है वो कई वर्षों तक, सेवरल माने कई, ईयर्स माने वर्षों तक वो पैसे को गवाता रहा, पैसे जो है उसने खोता रहा पैसे को। तो यहाँ आएगा आपका जो लूज है इसमें आएगा हैड बीन लूजिंग, ठीक है। मालिनी फेल्ट टायर्ड, मालिनी जो है थक गई थी, ठीक है, मालिनी जो है थक गई थी। शी इन द पॉन्ड पॉन्ड सिंस मॉर्निंग, तो यहाँ स्विम लिखा है, तैरना लिखा है, तो वो जो है सुबह से ही पॉन्ड में तैर रही थी। तो हम ये कह सकते हैं कि जो यहाँ पर जो आपके पास स्विम जो है ना, इसका आएगा हैड बीन स्विमिंग, SWIMMING, ठीक है। आई वॉज हाफ एन आवर लेट, मैं जो है आधा घंटा लेट था। और आई फॉर द बस फॉर 40 मिनट, और यहाँ वेट लिखा है, मैं जो है आधा घंटा लेट था, मैं बस का जो है इंतज़ार 40 मिनट से करता रहा। तो यहाँ वेट लिखा है, वेट, इंतज़ार के लिए क्या बोला, वेट। तो आपका आएगा हैड बीन वेटिंग, WAITING, वेटिंग। आई टेनिस फॉर 2 आवर्स, मैं टेनिस 2 घंटे से। आई गॉट टायर्ड एंड टुक रेस्ट, मैं थक गया और आराम, रेस्ट माने आराम। तो यहाँ प्ले लिखा है, तो आप क्या लिखेंगे, हैड बीन प्लेइंग। क्या आएगा, हैड बीन प्लेइंग, ठीक।